हेलो दोस्तों, आपका अपना चैनल यूट्यूब पे टेक्निकल मास्टरमाइंड में आज मैं आपको एक वॉशिंग मशीन बताऊंगा फ्रंट लोड एलजी की, जिसमें अकेले ड्रायर करने हैं। ये 9 kg की वॉशिंग मशीन है। इसके अंदर सबसे पहले अपने को वॉशिंग मशीन स्टार्ट करनी है। पावर से ऑन किया, उसके बाद जो स्पिन का बटन दिया हुआ है मशीन के ऊपर डिस्प्ले पर, वो बटन दबाना है। इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने 10, 11, 12, 14 और यहाँ से प्ले करते हैं। 14 मिनट के अंदर अपने कपड़े जो ड्रायर हो जाएंगे। सिर्फ अकेले कपड़े सुखाने के लिए फंक्शन है ये।